चलना तो अकेले ही है लास्ट, अंत में सब छोड़ जाएंगे साथ, कोई नहीं मिलेगा भाई। और जीवन में सफल नहीं हुए तो ये जो लोग तुम्हें दिन भर कॉल करते हैं, इनको आप कॉल करते रहोगे, कोई फोन नहीं उठाएगा। हो सकता हो कभी एक मैसेज डाल दे, भाई थोड़ा बिजी हूँ, बाद में बात करूंगा। असल में उसको इस बात का डर लग रहा है ये फिर से उठाना। रोड पे आपको कोई आपका दोस्त दिख जाएगा ना बहुत पुराना, और मान लो आप जीवन में सफल नहीं हुए और आपका दोस्त सफल हो गया, रोड पे दिख गया ना देखने का नाटक करते हुए, आपका कोई बहुत घनिष्ठ मित्र होगा, अगर आप जीवन में सफल नहीं हुए, ना देखने का नाटक करते हुए निकल जाएगा। सच्चा दोस्त ढूंढना बहुत मुश्किल है आज के जमाने में भाई, जो आपके लोएस्ट में आपके साथ खड़ा हो जाए।